गुड मॉर्निंग माई डियर स्टूडेंट्स मेराज कुमार सिंग आप सभी लोग आपने चैनल में बहुत बहुत स्वावत करता हूँ और आप लोग सिनिवन करता हूँ यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दिजिए आज हम लोग जो पोएम पढ़ेंगे उसका टाइटल है Stopping by Urs on a snowy evening जिसे compose किये है Robert Frost प्रस्तूत कप्ता में कभी एक घोड़े पर सवार होकर एक बरफिले जंगल में से जा रहा है कभी उस सुंदर बन में कुछ दे रुखना चाहता है परंतु रुख नहीं सकता क्योंकि उसे किसी को दिया हुआ बचन निभाना है और सोने से पहले मीलो तक जाना है तो आईए इसे पोएम के माध्यम से समझते हैं यहां से लिखा है कि Whose woods these are I think I know Whose woods किसके woods मतलब जंगल यह किसके जंगल है I think मैं सोचता हूँ I know मैं जानता हूँ His house is in the village though दो मतलब एदपी एदपी उसका घर इस गाव में है He will not see me stopping here to watch his fill up with snow कभी कहता है कि He will not see me stopping here वो मुझे यहां ठहरते हुए नहीं देखा होगा To watch his और उसके जंगल को देखते हुए fill up with snow जो बर्व से भरा हुआ है बर्व से ठहका हुआ है अर्थात्वा मुझे यहां पर रुख कर अपने बर्व से ठहके हुए जंगल को निहारते हुए नहीं देख सकेगा My little horse must think it's queer Queer मतलब होता है बिचित्र कभी कहता है कि मेरा छोटा सा घोड़ा आशर कर रहा होगा To stop without a farm house near क्योंकि यहां पर कोई farm house भी नहीं है Between the woods and frozen lake जंगलों के बीच और जमी हुई जील के बीच में कोई farm house भी नहीं है The darkest evening of the year और यहां जो evening जो साम है वह इस बर्स की सबसे darkest सबसे अंधेरी साम है He gives his hardness bells a sake to ask if there is some mistake वह अपने hardness का मतलब होज़ागा jean जो चमड़े की पट्टी का घोड़ों के उपर बधा होता है तो उसमें जो घंटी लगी होते हैं उसको हिलाते हुए वह मुझे से यह पूछता है कि क्या कोई गलती हो रही है The only other sound is the sweep of easy wind and downy flake कभी काता है कि अन्य जो आवाज मैं सुनता हूँ The sweep वह बहाव है वह बहाव की आवाज है Easy wind मतलब हलकी हलकी हवा and downy flake Downy flake का मतलब होता है बर्प के चकते तो कभी काता है कि इसके अलावा जो दुसरी आवाज मैं सुनता हूँ वह हलकी हवा के जोके की है और गिर्ती हुई नर्म बर्प के पत्त्रों की है The words are lovely और अरंत में कभी काता है कि जंगल बहुत प्यारे है dark and deep बहुत ज्यादा dark मतलब अंधेरे है और deep मतलब सघन बहुत ज्यादा सघन है But I have promises to keep लेकिन मुझे बचन निभाना है क्योंकि मैंने किसी को बचन दिया है तो मुझे वह बचन निभाना है and miles to go before I sleep और मुझे सोने से पहले मीलों तक जाना है इस लाइन को दो बर कहा है and miles to go before I sleep मुझे सोने से पहले मीलों तक जाना है